गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। कर दिया है। बच्चों की छुट्टियां चल रही हैं आजकल। बच्चों को मैंने बैठा रखा पढ़ने के लिए। अभी आपको दिखाऊंगी मैं अपने ब्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ। बाहर से दिख रहा होगा आपको, मेरे पीछे घर दिख रहा है। मैं अपने आंगन में हूँ अभी। और मौसम देखिए कैसा हो रहा है। धूप नहीं आई हुई है, धूप कल भी नहीं थी और आज भी पता नहीं। देखो मेरा बेटा बाहर भाग के आ गया। मैंने पढ़ने के लिए बैठाए हुए थे, वरना ही बाहर निकल आते हैं। ऐसे इनका टाइम निकालना होता है। कभी बुक खोलो, कभी टीवी देख लेते हैं, कभी कुछ बना लेते हैं, ड्राइंग वगैरह। तो मैंने पढ़ने के लिए बैठाए हुए थे। मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही थी, मेरी आवाज़ इनको सुनाई दी तो ये लोग बाहर भाग के आ गए। इनकी छुट्टियाँ चल रही हैं आजकल। इनकी छुट्टी है 16 जनवरी तक। 16 जनवरी को स्कूल जाना है इन्हें। तो भाई हम घूमने जा रहे हैं। देखो बाइक पे बैठा है हुआ है ये अपने पापा की। और बेटी भी बाहर आ चुकी है, दिखाती हूँ मैं आपको। वो रही, पता नहीं क्या कर रही है वहाँ पे। ठंड से कितना बुरा हाल हो रहा है देखिए गाइस। टोपी पहनी है आजकल, जैकेट टोपी वगैरह यही चल रही है। इतनी ठंड है कि पूछो मत, बता नहीं सकते कितनी ठंड है। यहाँ पे धूप निकलना मुश्किल हो रहा है आजकल। कल भी ऐसी था, परसों थोड़ा बहुत निकली थी और सुबह तो डेली ऐसी रहता है। जनवरी के महीने ऐसी रहेगा। जब जनवरी ख़त्म होने को होगी उसके बाद से धूप आने लगेगी, तब तक ऐसे ही रहेगा। हर ब्लॉग में आपको तो ऐसे ही दिखने को मिलेगा। हाँ, मैं अभी कुछ काम अपने घर के कर चुकी हूँ। अभी करने और कुछ करना है। मैंने कहा थोड़ा मैंने बना लूँ अपना ब्लॉग। अभी कोई पढ़ाई ओवर नहीं, और करोगे थोड़ी देर। बच्चों को पता नहीं पढ़ाई से क्या एलर्जी है। थोड़ी देर बैठाओ पढ़ने के लिए तो लगता है ना कि बहुत देर से पढ़ रहे हैं हम। तो मेरे ब्लॉग पर बने रहिए। मिलती हूँ अभी। मैं जा रही हूँ अपने किचन में और मैं कर रही हूँ खाने की तैयारी। मैं आज बनाने वाली हूँ पालक का कपिया कापा। कई लोग इसे पालक का कापा करके जानते हैं और कोई कपिया करके। ये है पालक, इसको मैंने उबाल लिया है और इसको अब मैं सिलपट्टे में पीसूँगी और उसके बाद बनाऊँगी। और ये मैंने बनाया है, यहाँ पे प्याज काटा है और हरी मिर्ची, ये टमाटर से और बारीक करूँगी। और उसके बाद करती हूँ मैं अपने दिन के खाने की तैयारी। चावल के साथ बनेगा ये कपिया कापा और इसको सब लोग फिर लंच में खाएंगे। तो मिलती रही हूँ थोड़ी देर। आप बने रहे मेरे ब्लॉग पे। जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करें प्लीज़ और कमेंट करके बताएं कैसा लग रहा है आपको मेरे ब्लॉग, ज़रूर बताइएगा। तो गाइस यहाँ पे क्या कहते हैं, ये बाहर जल रहा था, क्या कहते हैं, तो हम अंदर आ गए थे। मैं पढ़ रहा था और क्या कहते हैं, देखो हम अंदर ले आए गाइस अभी से। ये कंटर का डब्बा था, पूरा हुलिया इसका। गाइस ये देखो ऐसे क्या है, सफ़ेद सफ़ेद पाउडर ऐसा हो गया है गाइस ये कुछ। ये देखो गाइस धुआं धुआं ये हो रहा है। और लकड़ी में लगाओ, ये पहले की थी। गुटका है थोड़ा ही। अरे अंदर मत कर इसको यार। अरे पिल हयल बुरियो धुआल। आग सेक के आ चुके हैं। ये बैनी बैठी है, मैच लगाएगा इधर। मैच ये देखो गाइस, इंडिया श्रीलंका का मैच चल रहा है। ये हमारा हेडफोन गाइस, ये बैठी पड़ी है गाइस। हम मैच देखेंगे और फिर मजे करेंगे।